الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اے اللہ اے اس دعوت کامل اور اس کے نتیجے میں کھڑی ہونے والی نماز کے رب تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بلند
درجہ عطا فرما اور ان کو اس مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے, اور ہم کو قیامت کے دن ان کی شفاعت سے بہرہ مند فرما. بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی لا نحصی ثناء علیک وهو کما اثنا علی نفسک. الحمد للہ الذی خلق من نطفۃ فاذا هو خصیم مبین. الحمد للہ الذی خلق فسوى والذی قدر فهدى والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوى. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, میرے محترم بھائیو, میری بہنوں, میرے دوستو, اس وقت اسکرین پر آپ رمضان ٹرانسمیشن کی سحری نشریات دیکھ رہے ہیں, جو ہمارے لیے باعث سعادت ہے, اللہ کی توفیق ہے, اللہ کی عنایت ہے. میرے محترم عزیزو, الحمدللہ اللہ کا بے انتہا کروڑوں احسان ہے مجھ پر اور آپ پر کہ ہم کلمہ گو ہیں. ہمیں کلمے کی توفیق ملی ہے, ہمیں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رہبر ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قائد ہیں. تو ختم نبوت کے بعد کچھ ذمہ داریاں ہیں جو ہم پر عائد ہوتی ہیں. اس میں سب سے پہلا کام جو خیر خواہی کا ہے, جو نبوت کا ہوتا تھا, وہ بھی اس امت کے ذمے ہے. اس امت کے ذمے جو کام اللہ تعالیٰ نے لگایا ہے, وہ کام پچھلی امتوں کے انبیاء کا ہوتا تھا. پچھلی امتوں کے انبیاء دین سکھاتے تھے, دین بتلاتے تھے, اور وہ صرف اپنے کتاب کے حافظ ہوتے تھے. انبیاء, ان کے جو حواری اور ان کے جو تابع اور ان کے جو اصحاب, وہ ان کے کلام کے حافظ نہیں ہوا کرتے تھے. صرف نبی حافظ ہوا کرتے تھے تورات, زبور, انجیل کے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو یہ فضیلت عطا کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ وہ قرآن ہے. سب سے بڑا معجزہ قرآن. پانچ چھ سالہ بچے سے بھی آپ سنیں, فر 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 وہ پڑھ رہا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے سینے میں قرآن محفوظ رکھا ہے. تو قرآن کی جو نعمت ہے, اس امت کو قرآن سے جوڑ دیا, اور اس کی ذمہ داری بھی اللہ نے خود لی. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, اور پھر آگے فرمایا فِي لَوْحٍ مَحْفُوظٍ, یعنی یہ محفوظ ہے, اسے کوئی دجال کذاب, اس کے حرف تو کیا زیر و زبر میں بھی کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی, بچہ بھی پکڑ دے گا کہ یہ غلط پڑھ رہا ہے. تو اس امت کو تو قرآن کے اوپر کروڑوں گواہ ہیں جو قرآن سینے میں لے کے چل رہے ہوتے ہیں. تو میرے عزیز, یہ اس امت کو سب سے بڑا انعام جو ملا وہ قرآن کا ملا, کہ یہ قرآن کی امت ہے. اور اس کے بعد جو ہم میرے آپ کے ذمے ہیں وہ ہے ختم نبوت کا کام, کہ تعمرون بالمعروف, لوگوں کو منکرات سے روکنا, لوگوں کو خیر کی دعوت دینا, لوگوں کی اصلاح کی کوشش میں لگے رہنا. اصلاح کی غرض سے تنقید برائے اصلاح ہو تو اس کا حسن دوگالا ہو جاتا ہے, تنقید برائے تذلیل ہو, برائے رسوائی ہو, اس سے کچھ نہیں ہوتا. حضرت عمر فرماتے ہیں اگر کوئی میری اصلاح کرنا چاہے تو مجھے آ کے خود کہے, تو اصلاح میری ہوگی چونکہ
मैंने मेरे अंदर वो कोई कमी होगी। अगर लोगों से कहता फिरे तो वो तो इस्लाह नहीं है, वो तो लोगों को मेरे ऐब जोई कर रहा है। तो इस्लाम ज़ाबता हयात है जिसमें हर चीज़ का नज़्म व ज़ब्त बरकरार करके रखा हुआ है। हर चीज़, हर फर्द, हर अय्याम, उनकी बरकतें, उनका लिमिट टाइम, ये एक वक्त तक होता है। रमज़ान दौड़ रहा है, अपने वक्त को कम करते करते अब हम आखिरी घड़ियों में हैं। इसी तरीके से जुम्मा के दरमियान में एक वक्त होता है। फुकहा ने मुख्तलिफ उस पर लिखा है कि इमाम के दो खुतबों के दरमियान बीच में बैठने में भी ये वक्त हो सकता है, इमाम साहब के मिंबर पर आते वक्त भी ये वक्त हो सकता है, और असर तक उसके बीच में ये वक्त हो सकता है। वल्लाहु आलम, ये अल्लाह जानते हैं। तो चूंकि ये जो महीना है इसको अल्लाह ने कुरान से जोड़ा, कुरान से, कि ये कुरान का महीना है, यानी कुरान इस महीने में नाजिल हुआ। शहर रमज़ान उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, इसी महीने में अल्लाह ताला ने कुरान को मुकम्मल किया। तो अब हमारे जिम्मे जो काम था वो है ना कि जो दीन बड़ी शान से निकला था अरब से, परदेश पहुंच कर गरीबुल गुरबा है, परदेश पहुंच कर गरीबुल गुरबा है। तो अब मेरे आपके जिम्मे जो काम था, जो है, वो ये है कि कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, हमें निकाला गया है, हमें चुना गया है, इस उम्मत के फर्द फर्द को चुना है। ताजिर हो तिजारत से दीन की मेहनत करे, सियासत में हो सियासत के लाइन से दीन की मेहनत करे, ज़रात से वाबस्ता हो ज़रात के लाइन से दीन की मेहनत करे, जितने भी शोबे जात हैं उन तमाम शोबों में तालीम भी है, सकाफत भी है, तमत्तुन भी है, गम भी है, खुशी भी है, मुख्तलिफ हालात हैं, उन तमाम में हमने दीन का काम भी करना है। क्यों? हम सिंधी बाद में हैं, मुसलमान पहले है, बलोच पंजाबी पठान हम बाद में, मुसलमान पहले है। और मुसलमान के जिम्मे जो काम अब है वो ये है कि लोगों तक बलागुल लिन्नास, लोगों तक बल्लिगु अन्नी वलव आया, लोगों तक खैर की बात पहुंचाना, इस उम्मत का एक फर्द, पूरी उम्मत का जिम्मेदार है, पूरी उम्मत एक फर्द की जिम्मेदार है। हम किसी से बड़ी जिम्मा नहीं हो सकते। हम किसी को आग में, शरीयत कहती है जो नमाज पढ़े, नमाज के दौरान कोई कुत्ता आग में गिरने लगे तो हुक्म ये है कि नमाज तोड़ दो, नमाज छोड़ दो, जाके उस जानवर को बचाओ। तो जहां जानवर के बचाने का हुक्म है तो खत्म नबूवत के बाद अब नबी रसूल तो आएंगे नहीं, अब लोग रोज पैदा हो रहे हैं, रोज रोज 3.5 लाख बच्चे रोज पैदा होते हैं, 1.5 लाख अफराद रोज दुनिया से जाते हैं। मुसलमान बगैर तोबे के जा रहा है, काफिर बगैर कलमे के जा रहा है। इसकी पूछ किससे होगी, इसकी पूछ किससे होगी? क्या मुझसे नहीं होगी? क्या आपसे नहीं होगी? मेरे अजीजो, आप और मैं इसके जिम्मेदार हैं। हमें जो फजीलतें मिली हैं हमें ऐसे नहीं मिली, जिम्मेदारियों के साथ हमें ये एजाजात मिले हैं, ये फजीलतें जिम्मेदारियों के साथ मिले हैं। लेकिन आज उस जिम्मेदारी का क्या आलम है? आज उस जिम्मेदारी का एहसास मैंने किया है अपनी जात में? मेरी जात से कितनी खैरें फैली, कितने लोगों को मैंने अल्लाह से जोड़ा। हज़रत दाऊद अलैहि सलाम अल्लाह से अर्ज करते हैं, या अल्लाह मैं आपका महबूब बनना चाहता हूं, बहुत बहुत महबूब। तो फरमाया, ए दाऊद, जिसका ताल्लुक मुझसे टूटा है उसका ताल्लुक मुझसे जोड़ दो। हजरत बहलोल रहमतुल्लाह अलैह जब बाजार गए, बाजार, तो बेतहाशा वो रो रहे हैं। तो किसी ने पूछा, क्यों रो रहे हो, क्यों रो रहे हो? कहा कि मैं मखलूक और खालिक की सुलह कर रहा हूं,
तो किसी ने पूछा, बहलोल कौन माना कौन ना माना? कहा वो तो मानने के लिए तैयार है, ये मानने के लिए तैयार नहीं है। कुछ दिन बाद किसी ने उन्हें कब्रिस्तान में देखा, कहा हजरत बहलोल आप यहां क्या कर रहे हैं और रो क्यों रहे हैं? तो हजरत बहलोल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं अल्लाह और बंदों की सुलह कर रहा हूं, मखलूक का खालिक से, जमीन वालों का आसमान वाले से मैं ताल्लुक जोड़ रहा हूं। तो कहा कौन मान रहा है कौन नहीं मान रहा? तो वो मुस्कुराने लगे, कहा ये जमीन वाले तो मान गए हैं, वो नहीं मान रहा, वो नहीं मान रहा। तो मेरे अजीजो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस उम्मत की जो हैसियत है वो उस बहरी जहाज की है जिसमें कुछ लोग ऊपर के तबक में हों, कुछ नीचे के तबक में हों। अच्छा, नीचे वालों को जब पानी की जरूरत होती है तो वो ऊपर जाके पानी लेते हैं पीने का। तो अब ये नीचे वाले कहते हैं हम बार बार ऊपर जाकर उनसे पानी मांगते हैं, वो भी डिस्टर्ब होते हैं और हमें अच्छा भी नहीं लगता, तो हम ऐसा कर लेते हैं समंदर का पानी मीठा है, इसी के अंदर छेद कर देते हैं, पानी आता रहेगा, पीते रहेंगे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर ऊपर वाले लोग इन नीचे वालों की इन अहमकाना तजवीज को न रोके तो ये भी डूब गए, वो भी डूब गए। वो हम नहीं कहते हम तो डूबे थे सनम, तुम्हें भी ले डूबे, तो ये भी डूब गए, वो भी। अगर ये कह दे मेरा उससे क्या ताल्लुक है, मेरा उससे क्या काम है, अरे नहीं ये आपका भाई है, इन्नमल मुमिनून इखवा, मुसलमान मुसलमान का भाई है, और कुफार जो हैं इंसानियत के नाते, इंसानियत के नाते भाई हैं, इंसानियत के नाते आदम की औलाद हैं हम सब, तो उनकी फिक्र करनी है। जो नबी में कुड़न होती थी, दर्द होता था, आपने यहूदी का जनाजा देखा, बेसाख्ता रोए। किसी ने आपसे अर्ज किया, रसूलल्लाह यहूदी है मुसलमान नहीं था? आप और रोए, कहा था तो मेरा उम्मती हमेशा की जहन्नम का शिकार हो गया। मेरे भाइयों, आज जो एक मैच हार जाते हैं, मुमकिन है अगले मैच में जीत जाएं। आज जो एक क्लास में हार जाएं, मुमकिन है अगले इम्तिहान में पास हो जाएं। हो सकता है एक काम इस साल ना हो, हो सकता है अगले साल हो जाए मेरे अजीजों, लेकिन आखिरत की जो नाकामी है वो फिर एक दिन की नहीं है, अबदन अबदा, औलनारन अबदा, औला जन्नत अबदा, जन्नत भी उसकी हमेशा की, जहन्नम भी हमेशा की। तो लोगों को जहन्नम, आपने फरमाया मैं लोगों को जोक दर जोक, आपने यूं हाथ किए, मैं जन्नत मैं जहन्नम से रोक रहा हूं, और फिर आपने हाथ यूं अपनी तरफ खींचा, मैं लोग जोक दर जोक जहन्नम की तरफ बढ़ रहे हैं, मैं उन्हें रोक रहा हूं। तो ये नबी का दर्द था, ये नबी का गम था कि इंसानियत जितनी भी है वो सब जन्नत जाने वाले बन जाए, कोई जहन्नम जाने वाला ना हो, सब जन्नत में चले जाए। हजरत उमर फरमाया करते थे, अगर ऐलान हो जाए एक फर्द के सिवा सब जन्नत में चले जाएं, तो मुझे अपने आमाल का खौफ है कि कहीं वो मैं ना हूं कि जहन्नम चले जाऊं। और अगर ऐलान हो कि सब जहन्नम चले जाएं, एक फर्द जन्नत में आ जाएं, तो मुझे अल्लाह से उम्मीद है, अब अल्लाह पर ये मेरा गुमान है, हुस्न जन है कि वो शख्स मैं हूं। तो मेरे अजीजो, इस वक्त हम पे दोहरी जिम्मेदारी है, खुद भी दीन पे चलना है, दूसरों को भी दीन पे लाना है, खुद भी नमाज पढ़नी है, दूसरों को भी इस पे लाना है, खुद भी रोजा रखना है, दूसरों को भी इसकी तलकीन करनी है, खुद भी हज उम्रा करना है, दूसरों को भी इसकी तलकीन करनी है। जबान से इतना अल्फाज आपका खर्च हो जितनी 3 इंच की है, अमल आप सारा दिखाएं, क्योंकि जो आप बताएंगे उस पे अमल थोड़ा होगा, जो आप दिखाएंगे उस पे अमल ज्यादा होगा। तो बनो इसराइल के एक फर्द की मैं कहानी सुनाऊं, तो मलाइका को हुक्म हुआ कि आप जाएं इस बस्ती को उलट दें, तो उस बस्ती में जब वो आए, कहा कि इस बस्ती को उलटना है, तो जब बस्ती को उलटने का वक्त आया, हदीस में आता है, तो वो फरिश्ते वापस आ गए, या अल्लाह वहां तो एक शख्स बैठा हुआ है जो अल्लाह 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 कह रहा है, उसने तो कभी खता और गुना किया ही नहीं है। तो कहा अल्लाह का फरमान होता है, इस शख्स को इस नीचे करो, जमीन इसके ऊपर डाल दो।
कहा या अल्लाह ये क्यों? कहा ये अपनी फिक्र तो कर रहा है, इससे नजर नहीं आ रहा क्या हो रहा है, लोग कितने मेरे हुक्म तोड़ रहे हैं। तो मेरे अजीज हो, जब अल्लाह का हुक्म तोड़ा जाता है वहां अमन कायम नहीं हो सकता, वहां फूल नहीं खिला करते, वहां दरख्त नहीं लगा करते, वहां जाड़ियां कांटेदार दरख्त वही उगा करते हैं। तो मेरे अजीज हो, आज का ये वक्त हमसे यही तकाजा कर रहा है कि हम लोगों की खैर ख्वाही का अजम रखें, गुनाह से नफरत हो गुनाहगार से ना हो, बदकार से ना हो बदकारी से हो, नमाज छोड़ने वाले से ना हो उसकी खसलत से हो, रोजा छोड़ने वाले से ना हो उसकी खसलत से हो, नाफरमान से ना हो उसकी खसलत से हो। आप ये करके हमारी मिसाल एक धोबी, धोबी सबके कपड़े लेता है ड्राई क्लीनर, ऐसा नहीं कहता मैंने इसके धोने इसके नहीं धोने, सबके लेता है। तो हमने सबको सीने से लगाना है, कोई गैर नहीं है, सब हमारे अपने, सब हुजूर के उम्मती हैं, अल्लाह के बंदे हैं। तो इनमें मेहनत करना, इनमें ये थोड़ी सी नादानी हो जाती है, रास्ता इंसान भटक जाता है, तो उनको राय रास्त पे लाना, हम राय रास्त पे नहीं। अल्लाह आगे फरमाते हैं वमन अहसन कौलम मिम्मन दआ इलल्लाह वअमिल सालिहा वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, बेहतरीन बात इससे और क्या हो सकती है कि तुम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओ। अच्छा, अल्लाह की तरफ बुलाने के बाद उजुब ना हो, तकबर ना हो, अपने साथ अलकाबात ना हो और नेकी का गुरूर ना आए, तो फरमाया अब कहो इन्नी मिनल मुस्लिमीन, मैं एक आम मुसलमान हूं, मेरी कोई हैसियत नहीं है। तो काम भी करना है, आजिजी के साथ भी करना है, वतवासौ बिल हक, हक की तलकीन भी करनी है लेकिन आजिजी के साथ करनी है, ताकि वो बन जाए, बिगड़े नहीं। जोड़ना है हमने, तोड़ना नहीं है। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक बख्शे। अल्लाह के प्यारो है रोजादारो, आई है ये निजा, रहमतों के दरवाजे खुल गए।